أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ویلکم ٹو کے این کے کوثر اینڈ کچن. امید کرتی ہوں آپ سب خوش اور خیریت سے ہوں گے اور ہمیشہ کی طرح ہمارے آج کے اس پروگرام کا انتظار کر رہے ہوں گے. میں کوثر عباس آپ کے اس پروگرام کی شیف آپ کو سب کو بہت ویلکم کرتی ہوں اور اس دعا کے ساتھ کہ آپ کا آج کا دن بہت اچھا, بہت خوش اور بہت آرام سے گزرے اور باقی آنے والے دن بھی جو ہے وہ آپ کے لیے بہت اللہ تعالیٰ بہت آسان بنائے. اس کے ساتھ ہی ہم ہماری آج کی ریسیپی شروع کرتے ہیں. جیسے کہ کے این کے میں آپ کو پتہ ہے ہمیشہ کوئک اینڈ ایزی ریسیپی میں کوشش کرتی ہوں آپ لوگوں کو دینے کی, اور اس جو ہماری آج کی ریسیپی ہے وہ بھی بہت ہی اچھی ہے اور بہت تھوڑی سی چیزوں میں پکنے والی ہے. اور چلیں ہم آپ کو اس کے انگریڈینٹس بتاتے ہیں. اس میں جو ہے ہماری آج کی ریسیپی کا نام ہے چکن سوٹے. چکن کو ہم سوٹے کریں گے. اس کو اس میں ہم یوز کر رہے ہیں بلیک پیپر, فریش بلیک پیپر. پھر اس میں 2 ٹیبل اسپون سویا سوس جائے گا. اس کے اندر ہم تھوڑی شوگر یوز کریں گے, لیمن جوس. چکن آپ دو پیس لے لیجئے یا 3-4 پیسز آپ لے لیجئے, اٹس اپ ٹو یو. سو اس طرح کے چکن کے میں نے پیسز لیے ہیں اور اس میں اس طرح سے کٹس لگا دیے تاکہ سالٹ, پیپر, وینیگر, جو بھی ہم لیمن جو بھی ہم ڈال رہے ہیں وہ اچھی طرح سے اس کے اندر فلیور آ جائے اس کا. اوکے, اس کے بعد ہم اس میں کچھ جو ہے وہ پیسز آنین کے ڈال رہے ہیں اور 3 ٹیبل اسپون ہم نے اس میں کیچپ لیا ہوا ہے, ٹومیٹو کیچپ, اور اولیو آئل لیا ہوا ہے. سو اس کو ہم چلیں ہم اپنا آج کا یہ آپ کو بتاتی ہوں کہ میں کس طرح سے ہم یہ اس کو بنائیں گے. بہت ایزی. اس میں ہم پہلے 2-3 ٹیبل اسپون جو ہے وہ اولیو آئل ڈال دیں گے. پین میں ہم نے 2-3 اسپون اولیو آئل ڈال دیا ہے, ساتھ میں جو ہے یہ آنینس کو میں نے اس طرح سے اسکوائرس پیس کیے تھے اس کو بھی میں اندر ڈال دیتی ہوں. اس کو جو ہے اچھی طریقے سے تھوڑا سا پکانا ہے تاکہ اس کا اچھا سا کلر آ جائے. اس سب کو ہم اچھی طرح سے پکنے کے لیے رکھ دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد جب تک ہم جو ہے ان سب کو اس سب کا سوس بناتے ہیں. یہ سوس بنانے کے لیے ہمیں چاہیے کیچپ, اسی میں میں بنا لیتی ہوں. 3 ٹیبل اسپون اس میں کیچپ ہے. ٹھیک ہے, اس کے اندر ہی میں سویا سوس ڈالوں گی. میں اس میں سالٹ کا یوز نہیں کر رہی ہوں کیونکہ آلریڈی جو ہے وہ سویا سوس میں سالٹ ہوتا ہے. آپ کو اگر چاہیے تو آپ اینڈ میں جو ہے وہ تھوڑا سا سویا سوس, تھوڑا سا سالٹ ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں میں شوگر ڈالتی ہوں تقریباً 2 ٹیبل اسپون. اسی کے اندر میں ڈالوں گی تھوڑا سا لیمن جوس. اسی کے اندر ہم تھوڑا سا بلیک پیپر ڈالیں گے تقریباً 1/2 سے 1 ٹی اسپون جتنا, اور فریش جو ہے وہ بہت ہی اچھا ہوتا ہے, بہت اچھا لگتا ہے. یہ دیکھیں ساتھ ساتھ جو ہے ہماری یہ آنین کا دیکھیں اچھا کلر آ چکا ہے اس وقت. ٹھیک ہے, اس میں ہم جو ہے یہ جو ہماری چکن ہے یہ رکھ دیں گے. کیونکہ چکن کے بڑا پیس ہے تو اس کو تھوڑا سا ٹائم لگے گا پکنے میں. ٹائم سے مینس کہ آپ دیکھ لیجئے تقریباً اس کو ہم تھوڑا سا پہلے روسٹ کریں گے, ہلکا سا سوٹے کر کے
फास्ट इसका स्टोव मैंने रखा हुआ है ताकि थोड़ा सा चिकन का कलर आ जाए, उसके बाद फिर हम इसमें सॉस का सॉस ऐड करेंगे। जब तक हम जो है वो इसमें ब्लैक पेपर अच्छी तरह से डाल दें। थोड़ी सी चीनी मैं इस तरह से ऊपर डाल दूँ शुगर इसके अंदर। अच्छी तरह से ये देखिए हल्का हल्का सा कलर आ रहा है, लेकिन हमको थोड़ा और डार्क कलर चाहिए। ठीक है, सो इसमें हमने जो है ये सारी चीज़ें मिलाई हैं। और मैं आपको फिर से बता देती हूँ कि इसमें आप पैन में जो है वो 2 टेबलस्पून आप इसमें ऑलिव ऑयल लीजिए। इसके बाद जो है 1 या 2 ऑनियन जो है वो इसको आप स्क्वायर काट के इसको थोड़ा सा सौते कीजिए, थोड़ा सा कलर आ जाए अनियन के अंदर। उसके बाद आप इसको इस तरह से चिकन डाल दीजिए, चिकन को रोस्ट थोड़ा सा सौते करें। और इसके बाद फिर ये सॉस है, इस सॉस के अंदर मैंने 3 टेबलस्पून केचप रखा है, 2 टेबलस्पून शुगर है, 2 टेबलस्पून इसमें लेमन जूस है, और 2 टेबलस्पून इसमें सोया सॉस है, और 1/2 से लेकर 1 टीस्पून जितना हमने इसमें ब्लैक पेपर यूज़ किया हुआ है। अब हम इसमें क्या करते हैं, ये जो भी हमने सॉस बनाया था सबको मिक्स करके अच्छी तरह से ठीक है, ये हमने इसमें सारा सॉस डाल दिया है। अब वो इसी सॉस में पकेंगे चिकन, और इसको स्लो हीट पर हमने इसीलिए कट्स लगाए थे ताकि जो है वो उसका सॉस अच्छी तरह से चिकन के अंदर आ जाए। ये हम इस तरह से बना रहे हैं इसको, और इसमें हम थोड़ा सा वाटर डाल देते हैं ताकि जो है वो अपना ये हमारा सॉस और ऑनियन जो है वो नीचे जल ना जाए, बैठ ना जाए। ठीक है, इसके बाद जो है हम इसे स्लो हीट पर पकने के लिए रख देते हैं। जी अराउंड स्लो हीट पर अराउंड 20 to 25 मिनट्स, डिपेंड है आपके चिकन के ऊपर कि वो उसकी क्या साइज़ है और वो कितनी टेंडर है। सो जो नॉर्मली इसमें जो होता है वो 20 to 25 मिनट्स आप इसे स्लो हीट पर कवर करके अपने ही सॉस में अपने ही स्टीम में विद ऑनियन के फ्लेवर के साथ इसे पकने के लिए रख दें। और जब तक कि ये हमारी चिकन बनती है हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाइएगा। इसके बाद की जो है प्रोसेस किस तरह से वो मैं आपको बताऊँगी। सो हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। مرحب شخصك يا والينا يا والينا يا वेलकम बैक टू KNK।
जी हाँ, ब्रेक में जाने से पहले हमने चिकन को सॉटे किया था उसके सॉस के साथ, और आइए मैं एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ ताकि जो अभी आने वाले जो जिन्होंने अभी हमें ज्वाइन किया है वो भी इस रेसिपी को उनको भी पता हो जाए कि किस तरह से ये बनी हुई है। इसमें जो है हमने दो चिकन के पीस लिए हुए थे, तकरीबन क्वार्टर क्वार्टर चिकन के पीस लिए हुए थे। इसमें जो है वो हमने पहले हमने पैन में ऑयल डाला, फिर उसमें हमने ऑनियन सॉटे किया, उसके बाद हमने उसमें थोड़ी सी चिकन को सॉटे किया, और इसके बाद हमने एक सॉस बनाया जिसके अंदर 3 टेबलस्पून केचप, 2 टेबलस्पून सोया सॉस, 2 टेबलस्पून शुगर और 2 टेबलस्पून लेमन। साथ में जो है वो हमने थोड़ा सा इसमें ब्लैक पेपर डाला था, तकरीबन 1/2 टीस्पून। उन सबको एक सॉस बना के हमने वही चीज़ जो हमने चिकन को सॉटे किया था वो सॉस हमने इसके अंदर डाल दिया है। आइए अब हमने इसको तकरीबन 20 to 25 मिनट जो है वो स्लो हीट पर, थोड़ा सा मैंने इसमें वाटर भी ऐड किया था ताकि उसके स्टीम से जो है, क्योंकि चिकन के काफ़ी बड़े पीसेस थे तो इसके स्टीम से जो है वो चिकन अंदर से अच्छी तरह से पक जाए और सॉस भी ना जले, क्योंकि इसमें सिर्फ केचप था। तो उसमें इसको हमने थोड़ा सा 20 to 25 मिनट के लिए स्लो हीट पर रखा हुआ है। और इसके साथ ही मैं आपके साथ मेरे जो है इस वक्त मेरे पास थोड़े से टिप्स हैं, तो मैं चाहती हूँ कि मैं वो भी आपके साथ शेयर करूँ। एक जो है वो आजकल लोगों को बहुत कंप्लेन है कि लोगों को मतलब जॉइंट्स में बहुत पेन होता है, तो वो जॉइंट्स में पेन के लिए जो है वो इस वक्त जो बहुत ज़्यादा लोग यूज़ कर रहे हैं और उनको फ़ायदा भी हो रहा है, तो आप जो है वो जिसके भी जॉइंट में पेन है वो तकरीबन 5 to 6 एवरीडे वॉलनट्स लें। वॉलनट्स इसको हम वॉलनट्स होते हैं, उसको हम 5 से 6 पीसेस एवरीडे लेंगे तो हमें इंशाल्लाह आफ्टर 1 or 2 मंथ्स के बाद हमें अपने जिसको भी पेन होता है उसको वो पेन में काफ़ी फ़र्क नज़र आएगा। और आपको पता है वॉलनट वैसे ही एक बहुत अच्छी चीज़ है जिसको हम कोलेस्ट्रॉल में भी यूज़ करते हैं, तो मींस आपको फ़ायदा ही फ़ायदा देगी, कोई नुकसान नहीं है इसका। ओके, और सेकंड जो है वो आजकल जैसे कि आपको पता है हम आजकल थोड़ा सा हेल्दी डाइट के ऊपर भी आ गए हैं, और आपको प्रीवियस रेसिपीज़ में मैं ऑयल फ्री खाने भी सिखा चुकी हूँ, इसमें आपको थोड़ा ऑलिव ऑयल के साथ सिखा रही हूँ। सो क्योंकि सब आजकल बहुत ज़्यादा सबका वेट पुट ऑन होता है, तो वो वज़न कम करने के लिए जो है वो आजकल जो सब कर रहे हैं और बहुत आजमूदा है कि वाइट जो हमारे चने होते हैं, वाइट चने छोले, वाइट चने जिसे हम कहते हैं, उसको आप पूरी रात आप उसको सोक करें पानी में, सुबह उठ के उसका पानी भी पी जाइए, और साथ में जो है वो उसका क्या कहते हैं आप उस चनों को भी आप अपने जो है वो उसका मॉर्निंग अर्ली मॉर्निंग ब्रेकफास्ट से पहले आप उन चनों को भी खाइए और उन पानी को भी पी जाइए। उससे ये होगा कि आपका वज़न बहुत तेज़ी से कम होगा। इंशाल्लाह ताला ऐसे छोटे छोटे टिप्स आपको इस KNK प्रोग्राम में मिलते रहेंगे आप, और ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है, सिर्फ और सिर्फ करेगा तो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए फ़ायदा है। ओके, चले हम हमारी चिकन को देखते हैं, हमारी चिकन अब इस वक्त क्या कैसी उसमें है। ओके, इस वक्त हमारी चिकन जो है वो अपने सॉस में अच्छी तरह से जी हाँ, इस वक्त आप यकीन माने खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। आप देखिए बड़ी ज़बरदस्त सी जो है वो चिकन की खुशबू आ रही है। इसको जो है मैं ठीक है, इसको जो है मैं यहाँ पे रख रही हूँ। ये एक प्लेटर है, आप चाहें तो इसमें तकरीबन 4 से 5 पीसेस आप जो है वो खुद अपने आप चाहें तो इसी को ही जो है वो एक बड़े प्लेटर में तकरीबन 6 to 7 पीसेस को आप इसी तरीके से बनाएं और अपने प्लेटर में रखिए। इसके साथ बहुत सारी सैलड्स हैं और साथ में आप है जो है वो बॉयल्ड प्लेन वेजिटेबल्स भी डाल सकते हैं, प्लेन राइस आप साथ में सर्व कर सकते हैं, इसको आप मैश पोटैटोज़ के साथ सर्व कर सकते हैं, चिप्स के साथ सर्व कर सकते हैं, और आप चाहें तो इसको सिर्फ वेजिटेबल्स के साथ भी ले सकते हैं। इसमें जो है हम थोड़ा सा ऊपर इसके सॉस डालेंगे,
ये इस तरह से है और ये बहुत ही अच्छी, बहुत ही टेस्टी, कम मसालों में, और इसमें कैलोरीज भी आपने देखा कि बहुत ज़्यादा आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि इसमें तो वैसे ही हमने वाइट चिकन लिया हुआ है, चिकन वाइट पीसेस है, और इसके साथ ही जो है साथ में हमने सिर्फ ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल किया है, वो भी बहुत कम, आप चाहें तो उसे 1 टेबल स्पून भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको हमने बहुत ही अच्छी सी, मज़ेदार सी, ज़बरदस्त सी रेसिपी है ये, इजी भी है, कोई आपको इसमें कोई इतनी परेशानी की बात नहीं है, आराम से हम इसे बना सकते हैं, खुशी खुशी घर में सर्व कर सकते हैं सब लोगों को, और स्पेशली जो लेडीज़ जो है जो आजकल इतना काम कर रही हैं, ऑफिस में काम करती हैं, उन्हें ऑफिस का भी काम करना पड़ता है, घर में भी संभालना पड़ता है, और घर में ना सिर्फ खाना पकाना पड़ता है बल्कि एक अच्छा खाना बनाना पड़ता है, तो उसके लिए जो है वो इस तरह की चीज़ें बहुत अच्छी हैं। इसको आप डेकोरेट कीजिए जिस तरह, जो आपका, जो आपको अच्छा लगे, जैसे आपको फ्लेक्स के साथ, ठीक है। ये बड़ी अच्छी सी, ज़बरदस्त सी है चीज़। एंड आप अपने साथ आप क्या कर सकते हैं कि चिकन के पीसेस को आप जो है वो कट करके इसको बड़े से प्लेटर में आप ज़्यादा गेस्ट के सामने रख सकते हैं। सो ये हमारी आज की चिकन रेडी है, और उम्मीद करती हूँ आप इसे ट्राई करेंगे, और बहुत हेल्दी भी है, इजी भी है, और क्विक क्विक बनने वाली है। इसके साथ ही हम आज के प्रोग्राम के लिए इजाज़त लेते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक आपके लिए एक नया, एक अच्छी सी नई दूसरी रेसिपी, कुछ डिफरेंट रेसिपी आपके लिए इंशाल्लाह ज़रूर लाएंगे, और इसी तरह से हमारा के इनके प्रोग्राम देखते रहिए, उनकी रेसिपीज़ आप जो है वो आप जो है वो क्या कहते हैं ट्राई कीजिए, और हमें और मेरे कैमरामैन को और हमारी पूरी टीम को नेक्स्ट वीक तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपने दुआओं में हमें ज़रूर याद रखिएगा। देखते रहिए IBN चैनल, देखते रहिए के एन के। इंशाल्लाह अगले वीक मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।